रहमतुल्लाहि व वर्क रेवान का पहला इज्तम हुआ था उन्नीस सौ तिरपन में मरकज़ की बुनियाद में कितनी कुर्बानियाँ दी गई मौलाना तारा जमील साहब का बहुत प्यारा बयान जजाक उन्नीस सौ त्रेपन में नौ जुलाई उन्नीस सौ तिरपन में पहला हुआ जिसमें मौलाना यूसुफ साहब रहमतुल्लाह तशरीफ लाए 1951 में वहां डेरा लगाया गया ब्रामीण में और उन्नीस में 9 जुलाई पहला इज्तम रखा गया तो थोड़े से लोग एक छप्पर बनाया था मस्जिद का एक छप्पर बना दिया मजमे का इज्तम खत्म हुआ तो मौलाना यूसुफ साहब रहमतुल्ल ने सारे पुरानों को जमा किया ने बयान फरमाया कि ये मरकज है और मरकज आबाद होता है कुर्बानियों से वो दीन का मरकज जो पैसे से चले वो आगे चलकर गुमराही का जरिया बनता है और वो दीन का मरकज जो जान माल की कुर्बानी से बने वो आगे चलकर हिदायत का जरिया बनता है और इस मरकज को आबाद करना है कौन है जो मेरे हाथ पर मौत की बैत करता है न ये चार महीने का काम है न चिल्ले का वे चार महीने चुल्ले का क्या मतलब है कारोबार मेरा काम कोई और है उसमें से थोड़ा सा खैरात आपको भी दे देता हूं तो अभी तो हम तबलीग को एक साइल की तरह टाइम ता दे दिए साइल कहते एक रुपए का सवाल है एक रुपए का सवाल है तो वो भी कहते भाई चिल्ले का सवाल है तो हम भी कभी कभी चिल्ला उसको फेंक देते हैं चल भाई चिल्ला तबलीग को साइल को दे दी तो मोलो अलैहि ने फरमाया कि ना चार महीने न चिल्ला ये पूरी उम्मत की जिंदगी का काम है और उम्मत को इस पे लाना है जब आदमी खड़ा होता था तो उसको सामने बुलाते क्या देखो भूख आएगी बर्दाश्त करनी हो प्यास आएगी सहनी पड़ेगी बीमारी आएगी दवाई कोई नहीं होगी और यहां से भागना नहीं होगा चाहे मौत आ जाए यहीं पड़ना होगा तैयार हो कहता जी तैयार हो उसे मजमु से बाहर निकाल लेते मुश्ताक साहब एक हमारे बुजुर्ग हैं वो फरमाने लगे मैं भी उस बयान में था तो मिया जी मेहराब मुझे तरकीब देने लगे कि तू भी नाम लिखा तो मोनो न साहब रखमतुल्ला ने डांट दिया कोई किसी को तरकीब न दे जिसने खड़ा होना है खुद अपने इरादे से खड़ा हो कल को यहाँ भूख आएगी और बीमारी आएगी फिर यह तुम्हें कोसेगा कि मुझे फंसा दिया जिसने खड़ा होना है अपनी हिम्मत और फैसले पर खड़ा, जो तो उन अठारह आदमियों से बैठ ली कि यहां से नहीं हिलना चाहे मौत आ जाए तो उन सब ने यह फैसला किया कि यहां से नहीं हिलेंगे चाहे मौत आ जाए और मुझे हाफिज सलेमान साहब ने सुनाया कि तीन तीन दिन की भूख आम चीज थी और बाज ऐसा होता था कि सख्त भूख लगी हुई और अल्लाह ने रोटी भेज दी और हम खुश हो गए अल्लाह तेरा शुक्र है खाना आ गया ऊपर से कोई मेहमान आ गए तो मिया जी अब्दुल्ला रखमतुल्ला के खादिम थे हमारे सामने से रोटी उठा लेते और उस, उस मेहमानों को खिला देते और हम फिर भूखे के भूखे रहे हमारे चैनल अलबेना ट्यूब ऑनलाइन को सब्सक्राइब करें और बैल पर रोटी मिलती थी मक्की की जौ की आटे की रोटी तो कभी कभार आती थी सालन देखने को नहीं मिलता था और मिर्चों के साथ नमक और मिर्च पानी में घोल के रोटी खा लेते थे और दूर दूर तक कोई ना आने वाला ना कोई जाने वाला ना कोई पूछने वाला और लकड़ियां काट के लाते थे तो उनमें सांप फंसे होते थे जो सर के ऊपर सांप रखे हुए लकड़ियां लाके उसमें डालते थे तो नीचे फेंकते तो सांप नहीं फलते एक दिन अट्ठारह दिन गुजर गए सालन खाने को न मिला और मेरा बड़ा दिल हो कि कहीं से कोई सालन मिल जाता जा। है अठारह दिन गुजर गए सालन नहीं मिला आपके दफ्तर खान पर तो अठारह किस्म के खाने रखे होते हैं और वहां अठारह दिन गुजर गए सालन नहीं मिला तो कहने गया अठारहवें दिन मैं बैठा था तो किसी ने कहा कि बच्ची तुम्हारी मरने के करीब है उसको आके देखी कब कभी जब गया तो घर गया थे वहीं छोटी जोड़ छोटी झोपड़ियां बना दी जब मैं गया तो बच्ची मरने के करीब एक कोई हमारी रिश्तेदार दूर से आई बच्ची का हाल पूछने तो वो कद्दू का सालन पका के लाई और रोटी उनका जब मेरी निगाह सालन पर पड़ी तो मैं बच्ची की मौत भूल गया और मैं खाने पर बैठ गया कहा वो औरत कहने लगी कैसा जालिम बाप है कि बच्ची मर रही है और उसके रोटी की पड़ी है और उस बेचारी को क्या पता था कि आज अट्ठारहवा दिन गुजर चुका है और मुझे खाने को नहीं मिला साल और ऊपर से मियाँ जी अब्दुल्ला रहमत फरमाते लूट लो भूख के मजे लूट लो फिर इस मरकज में कभी फाका नहीं आएगा तो मेरे भाई और बुजुर्गो जिस तरह हमने मौलाना तारिक जमील साहब की ये प्यारी कारगुजारी सुनी जिसमें उन्होंने रेवन के बारे में बहुत ही प्यारी बातें की है जिसे हमें अपनी ज़िंदगी में लाकर और दोस्तों अहबाब के साथ शेयर करके आगे जाना चाहिए तबलीग में जजाक ला